दोस्तों, करते हैं आपसे कुछ बात और करते हैं अपने ब्लॉग की शुरुआत। मैं रुचि बिष्ट भंडारी, देवभूमि उत्तराखंड के छोटे से गांव खनासर रोड से आप सभी का स्वागत करती हूं। आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आजकल हमारे गांव में चल रहा है मंडाण। तो 2 दिन से मंडाण लगा हुआ है। छोटी छोटी क्लिप्स मैंने ली है और बाकी आज है मंडाण का समापन। तो अभी अंदर की पूजा हो रही है। थोड़ी देर बाद जब देवी देवता बाहर आएंगे तो दिखाएंगे आपको भी। और आज वहाँ भंडारा भी है तो आपको दिखाएंगे कैसे कैसे गांव में भंडारा वगैरह चल रहा है। तो मिलेंगे आपको थोड़ी देर में। खड़ा भी लगना
मंडान भी पूरा हो चुका है और अब इसके बाद भंडारा वगैरह होगा। अभी तो वो अपने जो देवी देवता हैं उन सबको पूजा वूजा करके आएंगे ऊपर मंदिर वगैरह से। उसके बाद भंडारा वगैरह का कार्यक्रम चलेगा, तो आपको दिखाते हैं थोड़ी देर में फिर से। चलो खावे मामा आपको नहीं चाहिए चम्मच? तो दोस्तों मंडान भी हो चुका है ख़त्म और अब हम लोगों ने खाना वगैरह खा लिया है। बाकी मिलेंगे कल आपको अपने शानदार ब्लॉग के साथ। तब तक मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। बाय।